नमस्कार दोस्तों। आज की मेरी कविता में एक बच्चे की कहानी है। बच्चा एक चिमनी स्वीपर है। चिमनियों की सफाई का काम करता है। चिमनी साफ करते हुए उसका शरीर राख, गंदगी और कालीक से काला हो जाया करता है। बच्चा इतना छोटा है कि अभी स्वीप शब्द को भी ठीक ढंग से बोल नहीं पाता। स्वीप और वीप उसे एक जैसे लगते हैं। कभी कभी तो चिमनियों की सफाई करता उनके सूट में ही सो जाता है। लेकिन आज यह अबोध बच्चा काफी दुखी है, निराश है। चिमनियों की सफाई के लिए आज उसके घुंघराले बाल शेव कर दिए गए हैं। निराशा में घिरा बच्चा कई दिनों की तरह किसी चिमनी की सफाई करता उसमें ही सो जाता है। सपने में देखता है कि डिक, जो, नेड, जैक, उसके साथी बच्चे किसी काली कॉफिन में बंद हैं कि तभी और ठीक तभी काले दम घोंटू कॉफिनों को खोलता एक देवदूत प्रकट होता है। उसके शरीर से प्रकाश की अद्भुत किरणें फूट रही होती हैं। देवदूत बच्चों को आजाद कर देता है। बच्चे काल्पनिक लोक में पहुंच जाते हैं, जहां सूरज की अद्भुत रोशनी में हरी मखमली घास पर वे खेलते हैं और नीली नदी में अपने शरीरों पर पुती कालीख धोते हैं। सभी बच्चे हंस रहे हैं, खिलखिला रहे हैं, दौड़ रहे हैं, बादलों और हवा से होड़ लगा रहे हैं। सफाई करने वाले उनके ब्रश तो जैसे कहीं नहीं हैं। एंजल बच्चे से कहता है कि अगर वह अच्छा बच्चा बनकर रहेगा तो गॉड उसका साथ देंगे, हमेशा उसके साथ रहेंगे, जो उसका रिवार्ड होगा। गॉड से रिवार्ड प्राप्ति की आकांक्षा लिए बच्चे की नींद खुलती है। काली अंधेरी चिमनी में अपने बैग और ब्रश के साथ अभी अभी देखे गए सपने की खुशी अब भी उसके चेहरे पर छाई है, रिवार्ड प्राप्ति की उम्मीद बनकर। दोस्तों, इस कविता को लिखा है विलियम ब्लेक ने और इस कविता का शीर्षक है द चिमनी स्वीपर। When my mother died, I was very young, and my father sorry, and my father sold me while yet my tongue could scarcely cry, weep, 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 weep. So your chimneys I sweep, and in suit I sleep. There is little Tom Decker, who cried when his head, that curled like a lamb's back, was shaved. So I said, "Hush, Tom, never mind it, for when your head's bare, you know that the shoot cannot spoil your white hair."
And so he was quiet, and that very night, as Tom was sleeping, he had such a sight that thousands of sweepers, Dick, Joe, Ned, and Jack, were all of them locked up in coffins of black. And by came an angel who had a bright key, and he opened the coffins and set them all free. Then down a green plain leaping, laughing they run, and wash in a river and shine in the sun. The naked and white, all their bags left behind, and he opened the coffins and set them all free. And then down a green plain leaping, laughing they run, and wash in a river and shine in the sun. Then naked and white, all their backs left behind, they rise upon clouds and sport in the wind. And the angel told Tom if he would be a good boy, he would have God his father and never want joy. And so Tom awoke, and we rose in the dark and got with our bags and our brushes to work. Though the morning was cold, Tom was happy and warm. So if all do their duty, they need not fear harm. Thank you.